हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। तो फ्रेंड्स, मेरे इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मैं आपके लिए एक और रेलवे ग्रुप डी और एनटीपीसी से संबंधित जनरल साइंस के क्वेश्चन का एक वीडियो और लाया हूं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए। आइए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है, प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है उसके वेग द्वारा, आयाम द्वारा, तरंग दैर्घ्य द्वारा, आवृत्ति द्वारा। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन सी सही है, तरंग दैर्घ्य द्वारा। सेकंड क्वेश्चन है, प्रतिध्वनि सुनने का कारण है। ऑप्शन फर्स्ट, ध्वनि तरंग का परावर्तन। ऑप्शन सेकंड, ध्वनि तरंग का अपवर्तन। ऑप्शन थर्ड, ध्वनि का व्यतिकरण। ऑप्शन फोर्थ, अनुनाद। तो फ्रेंड्स, प्रतिध्वनि सुनने का कारण है वो ध्वनि तरंग का परावर्तन है, यानी ऑप्शन इसका ए है वो राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विद्युत का सबसे खराब चालक है। ऑप्शन फर्स्ट, एल्यूमिनियम। ऑप्शन सेकंड, कॉपर। ऑप्शन थर्ड, आयरन। ऑप्शन फोर्थ, कार्बन। तो फ्रेंड्स, का राइट आंसर है वो ऑप्शन डी सही है, कार्बन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शुष्क सेल में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है। फर्स्ट ऑप्शन यांत्रिक, सेकंड ऑप्शन विद्युत, थर्ड ऑप्शन रासायनिक, फोर्थ ऑप्शन विद्युत चुंबकीय। तो फ्रेंड्स, का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, रासायनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है। ऑप्शन फर्स्ट, नियंत्रित विखंडन अभिक्रिया। ऑप्शन बी, अनियंत्रित विखंडन अभिक्रिया। ऑप्शन सी, नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया। ऑप्शन डी, अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया। तो फ्रेंड्स, का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलीविजन सिग्नल एक विशिष्ट दूरी के बाद सामान्यतः टीवी सेट द्वारा ग्रहण नहीं किए जाते हैं, कारण है। ऑप्शन फर्स्ट, सिग्नलों का दुर्बल होना। ऑप्शन सेकंड, दुर्बल रिसीवर एंटीना। ऑप्शन सी, वायु में सिग्नलों का अवशोषण। ऑप्शन डी, पृथ्वी की वक्रता। तो फ्रेंड्स, का राइट आंसर है ऑप्शन डी सही है, पृथ्वी की वक्रता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह सबसे छोटा कण जिसमें उस तत्व के सभी गुण विद्यमान हो। ऑप्शन फर्स्ट, परमाणु। ऑप्शन सेकंड, अणु। ऑप्शन थर्ड, यौगिक। ऑप्शन फोर्थ में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, का राइट आंसर है ऑप्शन ए सही है, परमाणु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी किसके नियम पर आधारित है। ऑप्शन फर्स्ट, मेंडेलीफ। ऑप्शन सेकंड, मोसले। ऑप्शन थर्ड, रदरफोर्ड। ऑप्शन फोर्थ, ग्राहम बेल। तो फ्रेंड्स, का राइट आंसर है वो मोसले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन के रेडियोधर्मी समस्थानिक को कहते हैं। ऑप्शन फर्स्ट, ड्यूटीरियम। ऑप्शन सेकंड, प्रोटियम। ऑप्शन थर्ड, रेडियम। ऑप्शन फोर्थ, ट्रिटियम। तो फ्रेंड्स, का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, ट्रिटियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेबर की प्रक्रिया किसके विनिर्माण में प्रयुक्त होती है। ऑप्शन फर्स्ट, सल्फ्यूरिक अम्ल। ऑप्शन सेकंड, हाइड्रोजन क्लोराइड। ऑप्शन थर्ड, सल्फर डाइऑक्साइड। ऑप्शन फोर, अमोनिया। तो फ्रेंड्स, का राइट आंसर है ऑप्शन डी सही है, अमोनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रस्ट यानी जंग की रासायनिक संरचना लगभग है। ऑप्शन ए, FeH2O। ऑप्शन बी, FeOH2O। ऑप्शन सी, 2F2O3 3H2O। ऑप्शन डी, FeZnO3H2O। तो फ्रेंड्स, का राइट आंसर है ऑप्शन सी सही है, 2F2O3 3H2O। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेंसिल का लेड है। ऑप्शन फर्स्ट, ग्रेफाइट। ऑप्शन सेकंड, चारकोल यानी लकड़ी का कोयला। ऑप्शन थर्ड, लैम्प ब्लैक। ऑप्शन फोर्थ, कोयला। तो फ्रेंड्स, का राइट आंसर है वो ग्रेफाइट, यानी पेंसिल वो है वो ग्रेफाइट की बनी हुई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र है। ऑप्शन फर्स्ट, NaOH। ऑप्शन सेकंड, NaCl। ऑप्शन थर्ड, NaHCO3। ऑप्शन डी, Na2CO3। तो फ्रेंड्स, का राइट आंसर है वो NaOH है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूना पत्थर का रासायनिक नाम है। ऑप्शन फर्स्ट, कैल्शियम कार्बोनेट। ऑप्शन सेकंड, मैग्नीशियम क्लोराइड। ऑप्शन थर्ड, सोडियम क्लोराइड। ऑप्शन फोर्थ, सोडियम सल्फाइड। तो फ्रेंड्स, का राइट आंसर है ऑप्शन ए सही है, कैल्शियम कार्बोनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में जल का परिमाण लगभग होता है। ऑप्शन फर्स्ट, 10%। ऑप्शन बी, 20%। ऑप्शन सी, 65%। ऑप्शन डी, 80%। तो फ्रेंड्स, का राइट आंसर है वो ऑप्शन डी सही है, 80%। एंड जो मानव शरीर में लगभग वो 80% होता है वो जल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारण मानव में गुणसूत्र होते हैं। ऑप्शन फर्स्ट, 23। ऑप्शन सेकंड, 46। ऑप्शन थर्ड, 56। ऑप्शन फोर्थ, 26। तो फ्रेंड, जो मानव में गुणसूत्र होते हैं वो 23 जोड़े होते हैं, यानी 46। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्जलीकरण के दौरान शरीर में कौन से पदार्थ का सामान्यतः क्षय होता है। ऑप्शन फर्स्ट, शर्करा। ऑप्शन सेकंड, सोडियम क्लोराइड। ऑप्शन थर्ड, कैल्शियम फॉस्फेट।
ऑप्शन डी है पोटेशियम क्लोराइड। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, सोडियम क्लोराइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य पदार्थ को हम किस इकाई में माप सकते हैं? ऑप्शन फर्स्ट कैलोरी, ऑप्शन बी केल्विन, ऑप्शन सी जूल, ऑप्शन डी अर्ग। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर ऑप्शन ए है कैलोरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विटामिन ए का समृद्ध स्रोत है? ऑप्शन फर्स्ट आलू, ऑप्शन सेकंड गाजर, ऑप्शन थर्ड प्याज, ऑप्शन फोर्थ मकई के दाने। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है वो ऑप्शन बी सही है, गाजर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग एक जलवाहित रोग है? ऑप्शन फर्स्ट दस्त, ऑप्शन सेकंड फ्लू, ऑप्शन सी चिकन पॉक्स, ऑप्शन डी मलेरिया। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है वो ऑप्शन ए सही है, दस्त।